स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल पर। आज की वीडियो हमारे लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं आज आपको एक ऐसे टाइपिंग वेबसाइट के बारे में बता रहा हूं जो कि पूरी तरीके से आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान पे रखकर बनाई गई है और जिसका यूज़ करके आप अपनी टाइपिंग स्पीड इंप्रूव करने के साथ साथ आप अपने जो भी आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं टाइपिंग से रिलेटेड उसके लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकते हैं। तो चलिए, वेबसाइट का नाम है saurabtyping.com। मैं इसकी लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी दे दूँगा जहाँ से आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। ये वैसे तो ये वेबसाइट पूरी तरीके से मोबाइल फ्रेंडली है, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप डेस्कटॉप पे या कि अपने लैपटॉप सिस्टम पे इसको ओपन करके यूज़ करें। तो चलिए देखते हैं ये वेबसाइट हमारे लिए कितना यूज़फुल हो सकती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर टाइप करूँगा www.saurabtyping.com। या मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर देता हूँ, www.saurabtyping.com। यहाँ से मैंने इसको ओपन किया। अभी ओपन करने के बाद यहाँ पर लॉगिन और साइन अप के दो बटन हैं। मेरा अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है इसलिए मैं लॉगिन करूँगा। आपका अकाउंट अगर नहीं है तो यहाँ पर आप क्लिक करके अपना अकाउंट बना सकते हैं और ख़ुद का पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं अभी लॉगिन करता हूँ। नहीं, मैं अपना मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन करता हूँ। अभी मैंने ये लॉगिन कर लिया। सेलेक्ट करते हैं अभी कौन सा पैराग्राफ हमें इंग्लिश पे करना है। हाँ, वीडियो छोटी से छोटी बनी इसलिए मैं 1 मिनट का सेलेक्ट करता हूँ। वीडियो बड़ा बनाने का कोई मतलब नहीं है। यहाँ पैराग्राफ सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पे टाइप करके स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। और जैसे ही हम यहाँ पर टाइप करना स्टार्ट कर देंगे हमारा टाइमर भी स्टार्ट हो गया, जैसा कि आप देख सकते हैं। APJ अब्दुल कलाम वाज बॉर्न इन ए मैसेज एंड लिटिल एजुकेटेड। जैसे कि हम देख रहे हैं कि अगर हम सही टाइप कर रहे हैं तो ग्रीन से, अदरवाइज़ ये रेड से कन्वर्ट हो जा रहा है। ऑन 15 अक्टूबर देख रहे हैं जैसे ना, ऐसे ही जो भी आजकल एग्ज़ाम हो रहे हैं सभी पे ऐसा ही इंटरफेस हमें प्रोवाइड किया जाता है। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप इसको यूज़ करें। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे और ये वेबसाइट अच्छी लगे तो आप अपने फ्रेंड के साथ इसको ज़रूर शेयर करें। अगर वीडियो पसंद नहीं आया तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और बोट एंड हिज मदर सिमाना वाज अ होम मेकर। ओके, ये 1 मिनट कंप्लीट हो गया इसलिए टेस्ट सबमिट कर हो चुका है। टेस्ट कंप्लीटेड दिखा रहा है। इसको सबमिट करके स्पीड देखते हैं क्या आई है हमारी। ग्रॉस स्पीड 37.38, नेट स्पीड 28.52। ये पूरी तरीके से जो स्पीड कैलकुलेशन है ये वर्ड बेस पे किया गया है। इनकरेक्ट और करेक्ट वर्ड पे ये नेट वर्ड स्पीड काउंट किया गया है। ठीक है, चलिए अभी हम देखते हैं हिंदी के लिए कैसे करते हैं। हिंदी रेमिंगटन गेल, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर एक वेबसाइट पे आपको ये चीज़ नहीं मिलेगा, हिंदी रेमिंगटन गेल, और उतनी एक्यूरेसी नहीं मिलेगी जितना इस वेबसाइट पे मिलेगी। चलिए देखते हैं इसको। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं हिंदी। सेलेक्ट कर लिया मैंने हिंदी रेमिंगटन गेल। अगर आपने नई इंस्टॉल है इंडिक इनपुट 3, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे उसका भी लिंक दे दूँगा आपको कैसे डाउनलोड करना है। संक्षेप में इस प्रकार है कि घटना दिनांक को शाम के करीब 6 बजे अभियोगी बकरी का दूध निकालने जा रही थी तो अभियुक्त ने अभियोगी को रोका और बोला कि बकरी का दूध नहीं निकालना था। अभियोगी ने कहा कि वह यहाँ पर ये इसलिए गलत हो रहा है। ओके, चलिए यहाँ पे सबमिट हो गया। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसका स्पीड और वो क्या है। तो यहाँ पर आपको ये कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसको यूज़ करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चलिए, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मैं लाता रहूँगा। चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। थैंक यू।